आपके घर पे संडे ब्रंच क्या होता है, क्या सीन होता है, घर पर क्या बनता है? संडे ब्रंच कभी कभी इट्स ऑल्सो पैनकेक्स। ओके। हाँ, बिकॉज अब हमारी जो धर्म पत्नी है उन्हें पैनकेक्स बड़े पसंद है, जो मतलब एक तरीके से पराठे ही होते हैं। हाँ जी, अंग्रेजों के पराठे मीन्स पैनकेक्स। तो हम पराठों और पैनकेक्स के बीच की हमारा ब्रंच हो जाता है। दैट फॉर मी इज कि उसके बाद मुझे 2 घंटे की नींद चाहिए। आई ईट ओनली इफ आई हैव दैट टाइम एंड दैट स्पेस कि मैं इसके बाद दोपहर की नींद होने वाली।